बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मोहतरम भाइयों और बहनों वो कौन से पांच लोग हैं जिनकी नमाज़ें कबूल नहीं होती इसी बारे मालूम आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ अल्लाह ताला पांच लोगों की पढ़ी नमाज़ें कबूल नहीं करता मोहतरम भाइयों और बहनों जिनकी नमाज़ें कबूल नहीं होती फिर इनका कोई भी अमल कबूल नहीं होता अल्लाह ताला पांच कम वक्त लोगों की नमाज़ें दुनिया में ही उनके मुंह पे मार देता है कबूल नहीं करता पहला वो शख्स जो अपनी बीवी को रुलाता है बातों बातों में अपनी फैमिली के साथ झगड़ा करता है लड़ाई करता है अल्लाह ताला उस शख्स की नमाज कबूल नहीं करता मुझे बताओ जिसकी नमाज कबूल नहीं होती उसकी दुआ कबूल होती होगी उसका कोई भी अमल कबूल होता होगा एक शख्स था गुर्बत के हाथों तंग आकर इसने अपनी बीवी को मारना शुरू कर दिया अपनी बीवी को पीटना शुरू कर दिया बीवी को रोजाना मारता घर में लड़ाई करता झगड़ा करता बीवी को जलील करता तरह तरह की अजियतें देता तरह तरह की तकलीफ़ें देता सिर्फ़ इस वजह से कि जब से तू मेरे घर में आई है अमीरी का जनाजा निकल गया है गुरबत अरूज पर आ गई है एक दिन उस शख्स की बीवी रो रही थी उस शख्स ने अपनी बीवी के ऊपर जुल्म ढाया बीवी रो रही थी वहाँ से एक बुज़ुर्ग अल्लाह वाले का गुजर हुआ फ़कीर ने अल्लाह वाले से इसकी बीवी को रोते देखा तो उस शख्स को कहा मियाँ तू ने अपनी बीवी को क्यों मारा है उसे क्यों जलील कर रहा है क्यों रसवा कर रहा है उसके ऊपर तू क्यों म ढा रहा है उस शख्स ने कहा हजरत जब से मैं इस कम वक्त को अपने घर लेकर आया हूँ मेरी गुर्बत ही ख़त्म नहीं होती गुर्बत अरूज पर आ गई है जब से इस कम वक्त औरत को मैं अपने घर ले कर आया हूँ मैं गरीब हो गया हूँ इतना गरीब हुआ हूँ सुबह खाता हूँ शाम के लिए नहीं होती शाम को खाता हूँ तो सुबह के लिए कुछ नहीं होता गरीब हो गया हूँ परेशानियों ने आ घेरा है दुखों ने आ घेरा है टेंशनों ने आ घेरा है तरह तरह की मुसीबतों की लपेट में आ गया हूँ जब से अपनी बीवी को अपने घर ले गया जब से मैंने अपनी शादी की इस फ़कीर अल्लाह वाले ने कहा मियाँ तुम्हें हजरत अली रजी अल्लाह तहों का फरमान सुनाता हूँ एक दिन हजरत अली ना मुर्तज़ा शेर खुदा खिताब फरमा रहे थे दुरान खताब आपने फरमाया लोगो जो शख्स अपनी बीवी को रुलाता है जो शख्स अपनी बीवी को मारता है गुस्सा करता है इसको जलील करता है तरह तरह की इसे परेशानियाँ देता है फरमाया उस शख्स की एक तो नमाज कबूल नहीं होती उस शख्स की पढ़ी नमाज दुनिया में ही अल्लाह ताला उस शख्स के मुँह पर मार देता है उसकी नमाज पढ़ी कबूल नहीं होती दूसरा उसके घर से बरकत उठा ली जाती है उसके घर से रहमत उठा ली जाती है कोई नामो निशान उसके घर में नहीं रहता उसके घर से अमीरी का जनाजा निकल जाता है गुरबत अरूज पर आ जाती है फरमाया अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे घर में बरकत आए तुम्हारे मालो जान रोजी रिस्क में बरकत हो रिस्क की फ्रावानी हो खुशहाली तुम्हारे कदम चूमे तो खुदारा अपनी बीवी को ना मारा करो बीवी पर जुल्म ना ढाया करो बीवी को जलील ना किया करो बीवी को रुसवा ना किया करो बीवी की आंखों से आंसू ना बहाया करो पहला वो शख्स जिसकी नमाज कबूल नहीं होती जो अपनी बीवी को मारता है दूसरा शराबी इंसान शराबी शख्स की नमाज भी कबूल नहीं होती इसके मुँह पे मार दी जाती है जब तक कि वो तोबा ना कर ले जब तक वो शराब नहीं छोड़ता शराबी शख्स की नमाज भी कबूल नहीं होती एक सूद खोर था पैसा उसके पास जब ज़्यादा आया तो उसने शराब पीना शुरू कर दिया शराब के नशे में लग गया एक दिन शराब के नशे में धुत सीढ़ी से नीचे उतर रहा था एकदम मुंह के बल जमीन पर गिरा और वहीं फोत हो गया वहीं इसका इंतकाल हो गया बेटा कई रोज तक बाप का गम मनाता रहा एक रात बेटे ने ख्वाब में बाप को देखा पूछा अब्बा तेरा क्या हाल है बाप ने कहा ना पूछ बेटे सीढ़ी से नीचे उतर रहा था बजाए ज़मीन पर गिरने के सीधा जहन्नुम में चला गया मोहतरम भाइयों जो शख़्स शराब पीता है वो दुनिया में भी जलीलो ख़्वार आखरत में भी जलीलो ख़्वार इतना बड़ा जलील होता है कि उसकी नमाज भी अल्लाह ताला कबूल नहीं फरमाता तीसरा वो शख्स जो अपने वाले को सताता है वालन को रुलाने वाला वालदैन को तड़पाने वाला वालदैन को तरह तरह की परेशानियाँ देने वाले शख्स की भी अल्लाह ताला नमाज कबूल नहीं करता जिस शख्स के ऊपर उसके वालदान नाराज़ हैं उसके ऊपर तो अल्लाह भी नाराज़ है उसका रसूल भी नाराज़ है अब जिस शख्स के ऊपर अल्लाह नाराज़ है क्या उसकी नमाज कबूल होती होगी क्या उसकी कोई भी दुआ कबूल होती होगी उसका कोई भी अमल कबूल होता होगा गज नहीं तो भाइयों खुदारा जिन जिन जवानों जुण के ऊपर उनके वालदे नाराज़ हैं तो खुदारा अपने वालदान को राज़ी कर लीजिए चौथा वो शख़्स सूद खोर इंसान की पढ़ी नमाज भी कबूल नहीं होती जो सूद खोर इंसान है जो सुबह शाम हराम खाता है सू तो वैसे ही हराम है जो सुबह शाम हराम खाता है हराम खाने वाले शख़्स की भी नमाज़ उसके मुंह पे मार दी जाती है पांचवा अच्छे तरीके से वज़ू ना करने वाले शख्स की नमाज़ भी कबूल नहीं होती अच्छे तरीके से वज़ू करके नमाज पढ़ा करें फिर अल्लाह से जो मांगेंगे अल्लाह ताला फौरन अता करेगा ये पांच लोग ऐसे हैं मोहतरम भाइयों और बहनों जिनकी नमाज दुनिया में ही उनके मुँह पे मार दी जाएगी कबूल नहीं होगी जब नमाज़ कबूल नहीं होगी फिर इनकी दुआ भी कबूल नहीं होगी नमाज पढ़ने से पहले पहले इन पांच चीज़ों का ख़ास ख्याल रखना ये पांच बीमारियां आप लोगों के अंदर भी पाई तो नहीं जाती अगर आप लोगों के अंदर ये पांच बीमारियां हैं तो इन्हें निकाल दो वरना नमाज़ तुम्हारे मुंह पे मार दी जाएगी प्यारे नबी सल्लल्लाहु सल्ला वसल्लम से पूछा गया या अल्लाह हमें कैसे पता चलेगा कि हमारी नमाज कबूल हुई है या नहीं हुई हजूर सलाम कैसे पता चलेगा कि आज हमने फज्र की नमाज पढ़ी है जो हमने जहर की नमाज पढ़ी असर मगरब ईशा की नमाज पढ़ी है यह कबूल हुई भी है या नहीं हुई अल्लाह के नबी ने फरमाया या सहबी जब अगली नमाज पढ़ने का दिल करे तो पक्का यकीन कर लेना पिछली नमाज कबूल हो गई है जब तुम्हारे अंदर नमाज का शौक़ आएगा फिर तुम शराब के नज़दीक नहीं जाओगे फिर तुम अपनी फैमिली के साथ ज्यादती नहीं करोगे फैमिली के ऊपर जुल्म नहीं करोगे तुम्हारे अंदर रहम आएगा तुम्हारे लबों पे मठास आएगी जब हर वक्त अल्लाह का नाम तुम्हारी जबान पे रहेगा हजरत अली ताला अन्हों के पास एक शख्स आया कहने लगा हजरत आज मैंने आपके बारे में एक नई खबर सुनी है कहा जी तूने क्या सुना है कहा जी मैंने सुना है कि आप अल्लाह से बातें करते हैं और अल्लाह आप से बातें करता है क्या मैंने ठीक सुना है आपने फरमाया तूने बिल्कुल ठीक सुना है कहाजी वो कैसे कहा मियाँ जब मेरा जी चाहता है कि मैं अपने रब से बात करूँ तो मैं नमाज पढ़ने लग जाता हूँ और जब मेरा जी चाहता है मेरा रब मुझसे बातें करे तो मैं कुरान पढ़ता हूँ दिन में पाँच टाइम नमाज पढ़ने की अपनी आदत बना लें सिर्फ ये सोच के हो सकता है ये अजान तेरी ज़िंदगी की आखिरी अजान हो ये नमाज तेरी ज़िंदगी की आखिरी नमाज हो।, हो सकता है तुझे तेरा रब आखिरी बार बुला रहा हो तो मोहतरम भाइयों और बहनों अच्छे अखलाक की आदत बनाओ अच्छे अखलाक की तीन सौ साठ इकसाम हैं एक इकसाम भी किसी को नसीब हो गई तो अल्लाह ताला जन्नत में भेज देगा दुआ है कि अल्लाह ताला मेरा सुनाना आपका सुनना अपनी बार इलाही में कबूल और मंजूर फरमाए आमीन सुमा आमीन आखिर में कमेंट बॉक्स में एक बार अल्लाह लिख दें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके शुक्रिया